हेलो एवरीवन, इस वीडियो में जानेंगे अगर आपको व्हाट्सएप पर कोई मैसेज करता है और यहाँ पर जो मैसेज का नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर आपके पास आता है, बट यहाँ पर जो टोन है वो यहाँ पर नहीं बजता, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को व्हाट्सएप में एक प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पर जब भी कोई मैसेज करता है तो यहाँ पर मैसेज उनको रिसीव हो जाता है, बट यहाँ पर जो टोन है वो यहाँ पर नहीं बजता और इस वजह से यहाँ पर पता नहीं चल पाता कि व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा है। तो अगर आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे जानेंगे इस वीडियो में। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए। अगर आपको व्हाट्सएप पर कोई मैसेज करता है एंड यहाँ पर जो नोटिफिकेशन टोन है यहाँ पर नहीं बजता, तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप को ओपन कर लेना एंड यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करना एंड यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन का। सिंपली आपको नोटिफिकेशन पर क्लिक करना एंड यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करके एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग। सिंपली आपको रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पर क्लिक करना एंड यहाँ पर आपको रीसेट पर क्लिक कर देना एंड यहाँ पर जो सेटिंग है वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। एंड यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर कोई भी ऑप्शन जो ऑफ है नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। अगर कोई भी ऑप्शन ऑफ रहता है तो यहाँ पर आपको ऑन कर देना। एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन टोन का, तो सिंपली आपको नोटिफिकेशन टोन पर क्लिक करना है, ठीक है। एंड यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा टोन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर जो भी टोन आपको अच्छा लगे उसको आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं एंड यहाँ पर आपको बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप लोग नीचे जाएंगे एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिंगटोन का। सिंपली आप लोग रिंगटोन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर इसको भी जो भी आपको रिंगटोन अच्छा लगे उसको आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए एंड यहाँ पर आप लोग बैक आ जाइए, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको ये वाला काम करना है एंड यहाँ पर आपको जो सेकेंड काम करना है आप लोगों को यहाँ पर व्हाट्सएप के ऊपर आपको प्रेस करके रखना है। जैसे आप लोग व्हाट्सएप के ऊपर प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है सामने एक ऑप्शन आएगा ऐप इन्फो का। सिंपली आपको ऐप इन्फो पर क्लिक करना एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिला है मैनेज नोटिफिकेशन का। सिंपली आपको मैनेज नोटिफिकेशन पर क्लिक करना एंड यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना, ठीक है। आपके मोबाइल में हो सकता है कुछ ऑप्शन यहाँ पर ऑफ हो, ठीक है, तो आपको उसको ऑन कर देना है एंड यहाँ पर ये सभी ऑप्शन भी आपको ऑन कर देना है, ठीक है। एंड यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना, ठीक है। एंड यहाँ पर आप लोगों को बैक आ जाना। तो जो मैंने 2 तरीका बताया है उसको आप लोग कीजिए एंड जो आपका प्रॉब्लम है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।